हाय फ्रेंड, कैसे हैं सब। एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल गोहिल रिपेयर सेंटर में। तो चलिए हम आज की वीडियो शुरू करते हैं, जिसमें हम आपको पिक्चर ट्यूब की प्रॉब्लम बताएंगे, हीटर की प्रॉब्लम के बारे में जानकारी देंगे, जिसमें हमारा टीवी चलता है कंप्लीट, साउंड वगैरह सब आता है, वोल्टेज वगैरह सब टनाटन है। उसके बाद भी अगर फिलामेंट नहीं जल रहा है या अपने टीवी की स्क्रीन पे लाइट नहीं आ रहा है, तो उसके लिए अपने को मेन फॉल्ट में आपको बताता हूँ। उसमें अपने को पहले क्या करना है, तो देखिए इसमें पहले अपना ये जो बेस के वायर हैं, जो 3 वायर जो बेस पे जाते हैं, ये बेस के वायर हैं। इसमें से अपना एक वायर तो अर्थ है और एक जो वायर है इस पे 180 वाल्ट आएंगे, 180 वाल्ट जो अपने हीटर फिलामेंट पे जाएंगे। तो इसको यहाँ से अपने को 180 वाल्ट की सप्लाई देखना है, हीटर पे 180 वाल्ट आ रहे हैं या नहीं। अगर नहीं आ रहे हैं तो इसमें अपना ये 180 वाल्ट पे जो यहाँ से रेजिस्टेंस लगा हुआ है, और रेजिस्टेंस लगा के और ये यहाँ से यहाँ रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो इसमें से अपना ये रेजिस्टेंस निकाल के इस सिरे पे चेक करना है। अगर इस सिरे पे आ रहा है, इस सिरे पे नहीं आ रहा है, तो ये रेजिस्टेंस चेंज करना है। और अगर ये रेजिस्टेंस सही शार्ट है और अपना यहाँ पे 180 वाल्ट आ रहा है, उसके बाद में अपना फिलामेंट पे हीटर पे भी 180 वाल्ट आ रहे हैं, तो इसकी जो बेस की ये जो बीच वाली टांग जो है, अपने जो 3 वायर है इसकी बीच वाली टांग है, इस पे बीच वाले पॉइंट पे एसी 4 वोल्ट आने चाहिए। 2 वोल्ट तक आएंगे तो भी चलेंगे, 3 वोल्ट आएंगे तो भी चलेंगे, 4 वोल्ट तक पे किसी किसी में 5 वोल्ट तक आते हैं। ये चाइना किट है, इसमें यहाँ पे 2 वोल्ट आएंगे। एसी वोल्ट, मीटर को एसी की रेंज में रखना है अपने को मल्टीमीटर को एसी वाले में रखना है और एसी में रख के चेंज करना है एसी वाले में। तो इसमें अपना 4 या 5 वोल्ट एसी आना चाहिए। और उसके बाद में यही वोल्ट अपने एसी यहाँ पे हीटर पे भी बीच वाले वायर में आना चाहिए। और बीच वाले वायर से अपना ये जो बेस का 1 नंबर, 2 नंबर और ये जो 3 नंबर है अपना, ये 3 नंबर वाले पे आएगा इसमें। और ये अपना 2 नंबर जो है ये अपना अर्थ है, और ये 1, 2 और 3 ये जो तीसरा नंबर है, ये देखिए इसकी प्रिंट ये यहाँ से होके और यहाँ से यहाँ एक जम्फर लगा हुआ है और यहाँ से वापस 2 नंबर पे आ गई है। अगर इसमें से जम्फर ओपन हो जाएगा तो भी अपना हीटर नहीं चलेगा, यहाँ पे एसी वोल्ट नहीं मिलेंगे इसको 3 नंबर पॉइंट पे। और यदि 3 नंबर पॉइंट पे एसी 2 वोल्ट, 3 वोल्ट, 4 वोल्ट से 5 वोल्ट तक आते हैं, अगर वोल्टेज सही साट मिल रहे हैं तो ठीक है। अगर आपका पिक्चर ट्यूब अगर कमजोर है और यहाँ पे अगर आपको वोल्टेज नहीं मिल रहे हैं, तो उसके लिए एक और आसान तरीका है इसमें। ये अपनी जो ईएसटी है, ईएसटी में अपना एक वायर लेंगे और एक वायर लेके इसको केवल ऐसे 2 राउंड देना है अपने को, ये और कुछ भी नहीं करना है, केवल 2 राउंड देना है। 2 राउंड देने के बाद में इसके जो 2 सिरे हैं वायर के, इसमें से अपना ये एसी वाल्ट वाला जो वायर है, बीच वाला जो है, इसको बीच वाले वायर को यहाँ से बीच में से एक वायर को अलग हटा देंगे। और बीच में से अलग हटाने के बाद में ये जो प्लेट से जो अपना वायर आ रहा है, एक सिरा इसका इसमें जोड़ देंगे और दूसरा सिरा जो है इसको इसमें पिक्चर ट्यूब पे इसमें लगा देंगे। यहाँ पे जो बीच वाला जो फोकस वाला है, इसमें बीच वाले वायर को काट के और ये दोनों उसमें जोड़ देंगे। तो इससे क्या होगा, ईएसटी से ये वोल्टेज अगर फोकस की कमी होगी तो ये एसी वोल्टेज जो अपने 2 से 3 वोल्ट आते हैं, ये 4 से 5 वोल्ट हो जाएंगे। और अगर 5 वोल्ट आ रहे हैं तो 7 वोल्ट हो जाएंगे। ये अपना एसी वोल्टेज बढ़ाने का है, ये अपना फोकस का एसी वोल्ट जो है बढ़ाने का है। इससे अपना फोकस का एसी वोल्ट बढ़ता है, तो उससे भी अगर ट्यूब थोड़ी बहुत डाउन होगी तो उसमें भी ठीक हो जाती है कंप्लीट। उसके बाद में हमारा आता है बेस। तो ये देखिए ये हमारा बेस है। तो इसमें बेस में ये तीनों ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, ये कलर के ट्रांजिस्टर हैं, ये 22-29 लगते हैं, ये कलर के ट्रांजिस्टर है। इसमें से अगर कोई सा भी ट्रांजिस्टर शॉर्ट सर्किट हो जाएगा तो हमारे टीवी में कलर नहीं आएगा। और ये जो हमारा फोकस का वायर है, ये फोकस का वायर है। फोकस का वायर अगर अंदर से लीकेज हो जाएगा
या इसमें कचरा वगैरह आ जाता है कुछ, तो उसकी वजह से पिक्चर जो है हमारी धुंधली दिखाई देती है। तो इससे जो है हमारा डिम पिक्चर का फॉल्ट हो तो वो अपना इससे दूर होता है। और अपना फोकस जो लाइट का प्रॉब्लम है, ये जो फोकस का वायर हमारा ईएसटी के अंदर से खराब हो जाता है, उस वजह से भी हमारे टीवी में फोकस की प्रॉब्लम आती है, जिससे कि टीवी में हमारा लाइट वगैरह कम आता है या डिम पिक्चर आती है या लाइट नहीं आता है। और उसके अलावा अगर आपका पिक्चर ट्यूब नहीं जल रहा है और टीवी पे पिक्चर ट्यूब स्क्रीन इसमें फिलामेंट जलेगा तो ही आपके स्क्रीन पे लाइट आएगा। अगर फिलामेंट नहीं जलेगा तो स्क्रीन पर लाइट नहीं आएगा। तो फिलामेंट जलने के लिए अपने जो मेन कारण है कि ये जो अपने 3 वायर है, इसमें से एक तो अपना ग्राउंड का है, एक एसी 180 वोल्ट का है, डीसी 180 वोल्ट, और एक जो है एसी 4 वोल्ट का है। एसी 4 वोल्ट और डीसी 180 वोल्ट, तीनों वोल्टेज अगर फिलामेंट पे अपने सही से आ रहे हैं और फिर भी यदि हमारा फिलामेंट नहीं जल रहा है तो उसमें या तो अपने बेस में मिस्टेक हो सकती है अंदर से कुछ। तो पहला तो अपना बेस चेंज करके देखेंगे, और बेस चेंज करने के बाद भी अगर ये फॉल्ट हमारा दूर नहीं होता है तो उसके बाद में आपको जो है इसकी ट्यूब बदल देना है, क्योंकि ये फॉल्ट पिक्चर ट्यूब से आता है। तो ट्यूब डालने के पहले अपने को जो है ये एक तो इससे फोकस बढ़ा लेना है और बेस के तीनों वायर चेक कर लेना है। बेस पे 180 वोल्ट 180 वोल्ट डीसी और 4 वोल्ट एसी, दोनों वोल्ट चेक करना है। दोनों वोल्ट अगर अपने सही से आ रहे हैं तो फिर आपके टीवी में कोई मिस्टेक नहीं है, आपका फिलामेंट जलना चाहिए। फिर भी अगर फिलामेंट नहीं जल रहा है तो उसमें आपकी ट्यूब खराब है। तो कैसी लगी दोस्तों आपकी हमारी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर चैनल पे आप नए हैं तो। और कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।